कैरिका पपाया। तो उन केसेस में जहां पर एक्सेसिव एलोपैथिक मेडिसिन इनटेक की वजह से, फॉर एग्जांपल कोई पर्सन जो लंबे समय से पेन किलर्स इनटेक कर रहा हो, उस केस में अगर एपेटाइट कम हो जाए, इसके साथ सिम्टम्स रहे कि इनडाइजेशन हो जाता है, डाइजेशन खराब हो जाता है अगर डेयरी प्रोडक्ट कंज्यूम करे पेशेंट या नॉन वेज लें तो, इसके साथ लिवर एरिया में यानी राइट साइड में फसलियों के नीचे की तरफ या फसलियों के एरिया में टच करने पर पेन हो, और इसके साथ अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल पास हो स्टूल में, अगर ये सिम्टम्स एक साथ मिलते हैं तो कैरिका पपाया एक अच्छी ड्रग ऑफ चॉइस हो सकती है।